ले भाई चल बंद कर आयो रे मां। No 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 no। रेडी 1 2 3 भाई पेट दर्द कर रहा तो नहीं करेगा ले भाई चल बंद कर आयो रे मां। भैया बोल रहे मेडिसिन का दुकान कहाँ है? आपको किधर जाना है? बोल रहे मेडिसिन का दुकान कहाँ? मेडिसिन आपको किधर है? पेट दर्द है वो। भाई इधर शौचालय कहाँ मिलेगा? शौचालय शौचालय नहीं सर्विस करता वही तो नहीं, वो थोड़ा पेट में गैस हो गया है। यहाँ से आपको 7 बजे जाना है। उधर जाना पड़ेगा? इधर आसपास बगल में नहीं? यहाँ से आप पूरा सो जाइए। बोले साग बाजार कहाँ मिलेगा? साग बाजार का अंदर में शौचालय है। हेलो यहाँ से कैसे जाना पड़ेगा? हाँ अबे हाँ, हंसो मत भाई, तकलीफ में हो। गोली खा के नहीं आएगा? तो टॉयलेट में लेके चलाऊंगा। वीडियो है ना? जाने मन में भाई बोल ले। जाने मेरी जाने मन बचपन का प्यार मेरा भूल नहीं जाना रे। जाने मेरी जाने मन बचपन का प्यार मेरा भूल नहीं जाना रे। भाई बहुत जोर से। आजा सबको दिखा दे बन बेशरम, दिल खोल सीना ताने बन बेशरम। हाँ ठीक है अरे भैया यहाँ पे शौचालय कहाँ मिलेगा ना? शौचालय तो बाथरूम तो पावे ना होना। जोर की आई है, पेट गुड़गुड़ कर रहा है। नहीं मिलेगा यहाँ आसपास? आगे मिलेगा सर? ठीक है बाथरूम को जाए, जहाँ पेड़ यूनिट चल रहा है नहीं। देखते थोड़ा आगे। No no no। सो गाइस वीडियो आपको कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, क्योंकि एक वीडियो बनने में बहुत ही मेहनत लगता है। कमेंट करना मत भूलिएगा, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ उन लोग सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आने वाला वीडियो आप लोग के पास नोटिफिकेशन मिल जाए। तब तक के लिए मुलाकात होगा दूसरी किसी वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। ये टोनी कसला था नसरे वाजों की।